दोस्तों, क्या आपने कभी ऐसा फ़ील किया है कि जब आप जीवन की भागदौड़ से थक कर बस कुछ देर के लिए रुक जाना चाहते हो? आज की कविता भी कुछ ऐसा ही अनुभव कराती है। रॉबर्ट फ्रॉस्ट की कविता स्टॉपिंग बाय वुड्स ऑन अ स्नोवी इवनिंग सिर्फ बर्फ और जंगल की कहानी नहीं है, बल्कि यह जीवन, जिम्मेदारी और मृत्यु तक के गहरे अर्थ को व्यक्त करती है। तो आइए इसे गहराई से समझते हैं। दोस्तों, रॉबर्ट फ्रॉस्ट एक प्रसिद्ध और अमेरिकी कवि थे। वे प्रकृति के माध्यम से जीवन के दर्शन को व्यक्त करते थे। उनकी भाषा सरल है, लेकिन अर्थ अत्यंत गहरा और दार्शनिक होता है। Whose woods these are I think I know। कवि कहते हैं कि मुझे लगता है मैं जानता हूँ कि यह जंगल किसका है। His house is in the village thought। लेकिन उसका घर गांव में है। He will not see me stopping here। वह मुझे यहाँ रुकते हुए नहीं देख पाएगा। To watch his woods fill up with snow। यहाँ मैं रुककर देख रहा हूँ कि बर्फ कैसे धीरे-धीरे जंगल को ढक रही है। My little horse must think it queer। कवि कहता है कि मेरा छोटा घोड़ा सोच रहा होगा कि यह अजीब बात है। To stop without a farm house near। हम लोग जहाँ रुके हैं वहाँ आसपास कोई फार्म हाउस ही नहीं है। बिटवीन द वुड्स एंड द फ्रोजन लेक। सिर्फ जंगल और एक जमी हुई झील है। द डार्केस्ट इवनिंग ऑफ द ईयर। और यह साल की सबसे अंधेरी शाम है। ही गिव्स हिज हार्नेस बेल्स अ शेक। घोड़ा अपनी घंटी हिलाता है। टू आस्क इफ देयर इज सम मिस्टेक। जैसे कि पूछ रहा हो कि क्या हमसे कोई गलती हो गई है जो यहाँ रुक गए हैं। द ओनली अदर साउंड्स द स्वीप। इस शांति में सिर्फ दो आवाजें सुनाई देती है। ऑफ इजी विंड एंड डॉनी फ्लैक। हल्की हवा की और गिरती हुई मुलायम बर्फ की। द वुड्स आर लवली डार्क एंड डीप। कवि कहते हैं कि यह जंगल बहुत सुंदर, गहरा और आकर्षक है। बट आई हैव प्रोमिसेस टू कीप। लेकिन मुझे अपने वादे पूरे करने हैं। एंड माइल्स टू गो बिफोर आई स्लीप। मुझे अभी बहुत दूर तक जाना है। एंड माइल्स टू गो बिफोर आई स्लीप। मुझे अभी बहुत दूर तक जाना है। तो दोस्तों, यह पोएम यहीं समाप्त होती है। काफ़ी छोटी पोएम थी, केवल 16 लाइन्स की।